बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी, आज हम कढ़ाई गोश्त फिर दोबारा बना रहे हैं इंशाल्लाह। तो इसमें हमने लहसुन अदरक और हरी मिर्चें ग्राइंडर के लिए जग में डाल दी हैं। ये देखें, ये प्याज है, टमाटर है सॉरी, और ये गोश्त है इंशाल्लाह। ये आज कढ़ाई गोश्त फिर बनाएंगे काली मिर्चों वाला। ये देखें, ये गोश्त फ्राई हो रहा है। ये थोड़ी ग्रेवी के साथ बनाएंगे। और ये हांडी, ये 100 रुपये वाली मुर्गी बनाएंगे। ये देखिए, ये देखें जी, गोश्त फ्राई हो गया। इसमें प्याज ब्राउन हो रहे हैं। अभी हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और साथ में टमाटर। ये देखें जी, एक पौधे इसमें डाल दी हमने। दूसरी कढ़ाई जो है, इसमें अभी लून मिर्च डालने लगे हैं। ये देखें, इसके प्याज ब्राउन हो गए। मसाला इसमें डाल दिया था, नमक डाल दिया, लाल मिर्च डाल दी। ये लाल मिर्च, गरम मसाला और नमक। ये हल्दी, इसमें आलू गोश्त डाल दिया। ये सिर्फ इतना सा ही बनाना है, थोड़ा। ये देखिए, लाल मिर्च 1 चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, गरम मसाला 1 चम्मच और नमक भी 1 चम्मच। ये भी इस कढ़ाई में डालेंगे जिसमें हमने दही डाली थी। ये देखें, ये दूसरी हांडी। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे।
ये देखिए पानी डाल के इसको पकने के लिए छोड़ दिया। आले नु भुन के ना कल ते आह ये देखें जी दानेदार ग्रेवी बन गई इसकी दही डालने की वजह से। चेक करें, इसमें पानी डाल के गलने के लिए रख दिए हैं आलू, और साथ में जो 3-4 बोटियाँ हैं वो गल जाएंगी। इसमें हमने कढ़ाई में, ये दानेदार कढ़ाई में इसमें 3 हरी मिर्चें डाली और थोड़ा सा धनिया डाला है। अभी तेल ऊपर आना शुरू हो गया है, इसकी बुनाई करेंगे। और साथ में ये देखें, ये भी ऐसा ऐसा आलू गल गए। इसको भी बड़े अच्छे तरीके से भुनेंगे। अभी इसमें पानी डालेंगे। ये देखें, और पकने तक इसके ऊपर ढक्कन दे दें। आग हल्की कर देंगे। और अब आते हैं इस कढ़ाई की तरफ। ये देखें जी, ये चिली सॉस है और ये सोया सॉस है। ये भी 1-1 चम्मच डालेंगे इसमें हमने इस कढ़ाई में। ये देखें जी, अभी तेल ऊपर आना शुरू नहीं हुआ और 5 मिनट लगेंगे इंशाल्लाह। जैसे ही तेल ऊपर आएगा इंशाल्लाह इसकी भुनाई करेंगे और ये फिर इंशाल्लाह तैयार हो जाएगी। ये देखें जी, हमारी हांडी कढ़ाई दानेदार कोरमा बोले या कढ़ाई बोले, ये तैयार होगी इंशाल्लाह। दूसरी हांडी देखें, इसका शोर अभी पक रहा है। जैसे आलू वगैरह गल जाएंगे तो इंशाल्लाह इसको भी नीचे उतार लेंगे। आप देखें, आलू अभी थोड़े थोड़े कच्चे हैं।